हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं कीबोर्ड जो कि आता है पोर्ट्रोनिक्स की तरफ से। यह है पोर्ट्रोनिक्स का हाइड्रा 10 और ये एक RGB वायरलेस कीबोर्ड है। ये आप गेमिंग के लिए, डे टू डे टास्क वगैरह के लिए यूज कर सकते हो। इसको आप सभी USB के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो वायरलेसली एंड मल्टीपल डिवाइसेस के साथ पेयर कर सकते हो। तो आप सभी को कंप्लीट डिटेल्स इसके बारे में बताता हूँ। सबसे पहले देख लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, क्या क्या चीजें इसमें देखने को मिलती है। सो गाइस, यहाँ पे पोर्ट्रोनिक्स हाइड्रा 10 लिखा हुआ है। RGB बैकलाइट का कीबोर्ड है। इसको ओपन कर लेते हैं। आपको कीबोर्ड मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे यूजर मैनुअल गाइड और चार्जिंग केबल मिल जाती है। ये रहा कीबोर्ड। इस पे पोर्ट्रोनिक्स यहाँ पे लिखा हुआ है। आपको 2500 mAh की बैटरी मिलेगी। इसके साथ ये डोंगल मिल जाता है जिससे आप कनेक्ट कर पाओगे और इसको चार्ज भी कर पाओगे USB Type-C पोर्ट से। अब देखो, मैंने इसको ऑन कर दिया है और आप सभी को काफी बढ़िया इफेक्ट इसमें देखने को मिल रहा है। इसमें आपको जो है RGB की बैकलाइट कीबोर्ड की डिजाइन देखने को मिलती है। 60% का कीबोर्ड है। आप इसके इफेक्ट्स को ऐसे चेंज भी कर पाओगे FN और इस की को दबा के, तो आप अपने हिसाब से सेट कर पाओगे जो भी इफेक्ट आपको पसंद आता है। और ये देखिए, इसमें और भी इफेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। मैकेनिकल वायरलेस गेमिंग कीबोर्ड है तो आपको काफी बढ़िया एक्सपीरियंस ये प्रोवाइड करके दे देता है। और टाइपिंग की जो यहाँ पे एक्सपीरियंस है वो भी काफी अच्छा है। कंफर्टेबल टाइपिंग आप कर सकते हो। इसको आप यूज कर सकते हो अपने वर्क के लिए एंड गेमिंग के लिए भी। और वहीं पे ये कीबोर्ड जो है आप सभी को ऑफर करता है 4 डिवाइसेस तक की पेयरिंग। तो आप सभी इसको अपने फोन, लैपटॉप, टैबलेट सब के साथ पेयर कर सकते हो और यूज कर सकते हो। और यहाँ पे आप सभी इसकी जो ब्राइटनेस है FN एरो कीज को दबा के एडजस्ट कर पाओगे। अगर ऊपर वाली एरो बटन दबाओगे तो ये इंक्रीज होगा, नीचे वाली दबाओगे तो ये डिक्रीज हो जाएगा। तो अभी सुनते हैं ये कैसा साउंड करता है जब हम टाइप करेंगे। ये कीबोर्ड आप सभी को 2500 रुपीज का देखने को मिल जाएगा। जब मैंने खरीदा था तब इसकी प्राइस वो थी। अभी इसकी करंट प्राइस जो भी है आप सभी को स्क्रीन पे मैं डाल के दिखा दूंगा। इस प्राइस पॉइंट पे ये मिलता है। तो ये मैकेनिकल कीबोर्ड है। RGB काफी कूल दिखता है। RGB की बात चल ही रही है तो इसके इफेक्ट्स भी देख लेते हैं। सो गाइस, कैसा लगा आप सभी को ये कीबोर्ड, ये वीडियो जरूर से बताना। चैनल पे नए हो तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लो अभी जाके, और वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने उस फ्रेंड के साथ में जिसको एक मैकेनिकल कीबोर्ड की जरूरत है। आप सभी कमेंट करके बताइए आप सभी कौन सा कीबोर्ड यूज करते हैं। चलो मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में।